मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हकीम सूफ़ी मोहम्मद महताब आलम अजमेर शरीफ बारगाह हुज़ूर गरीब नवाज से आपकी खिदमत में एक ख़ास मकसद को लेकर हाज़िर हुआ हूँ, और वो है दुआ व दवा के ज़रिए आपकी तमाम परेशानियों और बीमारियों का इलाज। तो आप चाहे जैसी भी बीमारियों में या परेशानियों में मुब्तला हों, आप मुझसे रब्ता करें मेरे नंबर पे 9829500485। जो हमारे भाई बहनें हिंदुस्तान से बाहर रहते हों वो 0919829500485। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप जितना हो सके फ़ायदा उठाएं, और अगर आप दूर दराज हैं, ज़रूरत पड़ने पे हम आपके टेस्टिंग रिपोर्ट मंगाते हैं और रिपोर्ट के मुताबिक जो बेहतर हो वो दवा हम आपके लिए भेजते हैं। स्पीड पोस्ट से भेजते हैं, इसलिए हिंदुस्तान के किसी कोने में 3 दिन में हमारी दवाइयाँ मिल जाती हैं। आप घर बैठे हमारी दवाइयाँ मंगा सकते हैं। चाहे जैसी बीमारियों की दवा हो आपको आसानी से मिल जाएगी। और इस मौसम के तहत मैं एक आसान सा नुस्खा आपको बता दूं। लोग आजकल खांसी, गले, कफ, बलगम से ज़्यादातर परेशान रहते हैं। इन तमाम बीमारियों के लिए एक आसान सा नुस्खा आप नोट कर लें। 100 ग्राम छोटी किशमिश लें, 100 ग्राम शक्कर लें, 100 ग्राम पानी में उसको बॉईल कर लें अच्छे तरीके से। जब उबल जाए तो उसको मिक्सर में या किसी चीज़ में पीस लें, और पीसने के बाद उसको एक ढक्कन वाले बर्तन में रख लें और उसमें थोड़ी सी पिपरमिंट मिला दें। लगभग 5 ग्राम पिपरमिंट मिला दें, और 1 घंटे के बाद उसको इस्तेमाल करें। 1 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम। इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपको आराम मिल जाएगी। चाहे गले में खराश हो, सीने में जकड़न हो, कफ हो, बलगम हो, खांसी हो, जो भी परेशानी हो, बहुत जल्द आपको निजात मिल जाएगी इससे। तो मेरे दोस्तों, इसके अलावा और भी बहुत सारी बीमारियों के इलाज हमारे पास मौजूद है, इसलिए कि हमारे इलाज में सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि हमारे पास तमाम तर दवाइयाँ जड़ी बूटियों से बनती हैं, और जैसा आपका मर्ज होता है उसके मुताबिक हम दवा तैयार करके आपके लिए ताज़ी दवाइयाँ भेजते हैं, और बाज़ार की दवाइयाँ हम इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि बाज़ार की दवाइयाँ पता नहीं कब की बनी होती हैं, उसमें कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, क्या होती हैं क्या नहीं होती हैं। बनती कहीं और है, बिकती कहीं और है, इलाज कहीं और होता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि बाज़ार की दवाइयाँ ख़राब होती हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन यह है कि हम ताज़ी दवा बनाकर भेजते हैं। तो मेरे मुहतरम नाज़रीन, आप अभी हमसे रब्ता करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और आप भी फ़ायदा उठाएं और औरों तक इसे शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम।